कुछ ऐसे ट्रैक्टर्स के हैवी ड्राइवर जो मौत को छूके टक से वापस आ गए, और लास्ट वाला ड्राइवर तो एक स्टंट करने के चक्कर में अपनी जान से हाथ धो बैठता, तो उसे भूल कभी मिस मत करना। सो नंबर 1 पर आता है ये वाला ट्रैक्टर हैवी ड्राइवर जो ईंटों से भरी ट्रॉली को घर में एक ही बार में चढ़ाने के चक्कर में घर वालों को ही टक्कर मार देता है। अगर हम इसको स्लो मोशन में देखें तो भाई ट्रैक्टर का बम्पर एक लेडीज के जाके लगता है और वो सीढ़ियों पे गिर जाती है, तो ऐसी गलती भूल कभी मत करना आप। सो नंबर 2 पर आता है ये वाला हैवी ड्राइवर जो ट्रैक्टर को जैसे ही स्टंट करने के लिए ऊपर करता है, एक टायर तो निकल जाता है और जब ट्रैक्टर नीचे पड़ता है तो दूसरा टायर भी निकल जाता है और ड्राइवर कुछ इस तरीके से आगे गिर जाता है। अब देखते हैं लास्ट वाले एक्सीडेंट को। अब लास्ट वाला देखने से पहले जो भी निशु भाई को दिल से मिस करते हैं वो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट्स में मिस यू निशु देशवाल